I want to quickly cut across to Buxar in Bihar. Let's listen into Prime Minister Narendra Modi. श्रीमान श्यामल कुशवाहा जी, श्रीमान विजय सिंह, श्रीमान रामचंद्र चंद्रवंशी, श्रीमान पवन सिंह, श्रीमान परशुराम कुशवाहा जी। और इस चुनाव में हमारे प्रत्याशी शाहपुर से भाजपा के उम्मीदवार श्रीमान विश्वेश्वर ओझा जी, डुमराव से आरएलएसपी के उम्मीदवार श्रीमान राम बिहारी सिंह, बक्सर से भाजपा के उम्मीदवार श्रीमान प्रदीप दुबे जी, ब्रह्मपुर से भाजपा के उम्मीदवार श्रीमान विवेक ठाकुर जी, राजपुर से भाजपा के उम्मीदवार श्रीमान विश्वनाथ राम, जगदीशपुर से आरएलएसपी के उम्मीदवार श्रीमान संजय मेहता जी। कोई रह गए? भारत माता की। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं आज बक्सर फिर एक बार आया हूं और ये बक्सर की धरती अपने आप में एक सांस्कृतिक धरोहर है, एक ऐतिहासिक अमानत है। ये भूमि शस्त्र की भी है, शास्त्र की भी है। और इस भूमि में एक दीर्घकालीन इतिहास उसके गर्भ में समाहित हुआ है। ऐसी बक्सर की इस पावन धरती को, मां गंगा को मेरे कोटि कोटि नमन करता हूं। मेरा और बक्सर का एक विशेष नाता है। और ये नाता होने के कारण बक्सर को मुझ पर वो अधिकार जताने का अधिकार है और मुझे बक्सर पर वो अधिकार जताने का अधिकार है, क्योंकि मैं बनारस वाला हूं, मैं आपका पक्का पड़ोसी हूं और आपका पक्का पड़ोसी होने के कारण आपका मुझ पर हक बनता है कि नहीं बनता है? बनता है कि नहीं बनता है? तो मेरा भी तो आप पर हक बनता है कि नहीं बनता है? आप मुझे बताइए, इस चुनाव में काशी तो आगे बढ़ जाए लेकिन बक्सर पीछे रह जाए तो चलेगा क्या? और इसलिए हमें बिहार को भी आगे बढ़ाना है, बक्सर को भी आगे बढ़ाना है। भाइयों बहनों, ये बक्सर टूरिज्म का केंद्र क्यों नहीं बन सकता है? जो लोग काशी आए उनका बक्सर आने का मन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? क्या बक्सर को एक यात्रा तीर्थ क्षेत्र के रूप में विकसित किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता है?
लेकिन भाइयों बहनों, इतनी सरकारें आके गई, उन्हें बक्सर की याद तब आती है जब चुनाव आता है। उनको बक्सर के नौजवानों की याद तब आती है जब उन्हें चुनाव याद आता है। आजकल बिहार में चुनाव की धूम मची हुई है। भाइयों बहनों, वैसे मौसम इस समय बदल जाता है, गर्मी थोड़ी कम होती है, लेकिन इस बार गर्मी कम होने का नाम नहीं ले रही है। एक तरफ आसमानी ताप, दूसरी तरफ चुनावी गर्मी, और उसके बावजूद भी ये विशाल जनसागर, उधर भी मैं देख रहा हूं